तो नाज़रीन इस वक्त हम मौजूद हैं चेवड़ा हिल टॉप पे। जैसा कि आप देख रहे हैं चेवड़ा हिल टॉप की पे रश मौजूद है और गाड़ियाँ रवां दवा हैं चेवड़ा हिल टॉप की जानिब। और इस वक्त हम जा रहे हैं नीचे बनाए हुए TTCP के जो कमरे हैं उनकी तरफ, और हम आपको दिखाते हैं TTCP के बनाए हुए खूबसूरत से कमरे। और वहाँ पे आपको उनका लग्जरी लाइफ स्टाइल्स, और वहाँ पे आप आएँ और रहें, और साथ ही में आप वहाँ पे इंजॉय करें कोटली सतिया की ब्यूटी को। बंद करो।